हेलो दोस्तों, नमस्ते। आपका मेरी नई वीडियो में स्वागत है। आज हम मैक्रोफोन ला रहे हैं। ये देखिए 20 शैम्पू है। और गाइस, आज बहुत तेज धूप है और इसका भी ठंड लग रही है। थोड़ा गुनगुना पानी किया मैंने। ये देखिए, यार प्रेम बोली भाषा बोलता सब गाँव माँ यू रिवाज बल लगा तू मेरा मुँह खोदा। यार प्रेम बोली भाषा बोलता सब गाँव माँ यू रिवाज बल लगा तू मेरा मुँह खोदा। आपको बस